हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग देखेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ द एसिड्स। फर्स्ट प्रॉपर्टी इज एसिड्स आर सोअर इन टेस्ट। एसिड्स आर सोअर इन टेस्ट। एसिड्स आर सोअर इन टेस्ट। सेकंड पॉइंट इज एसिड्स टर्न ब्लू लिटमस पेपर इनटू रेड। थर्ड पॉइंट इज एसिड्स रिएक्ट विथ मेटल्स टू फॉर्म सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस। हाइड्रोजन गैस, फॉर एग्जाम्पल वी कैन टेक हियर HCl रिएक्ट्स विथ सोडियम टू फॉर्म ए सॉल्ट, वेल नोन कॉमन सॉल्ट NaCl, कॉमन सॉल्ट और इट इज ऑल्सो नोन एज टेबल सॉल्ट, दैट इज सोडियम क्लोराइड प्लस हाइड्रोजन गैस। एंड फॉर बैलेंसिंग इट यू कैन टेक हियर, सिंस हियर वन हाइड्रोजन, दिस साइड टू हाइड्रोजन, सो वी शुड मल्टीप्लाई विथ टू, and here now chlorine is 2, so to balance chlorine we should multiply here 2. Now sodium is 1 here and this side 2, so we should multiply here with 2. So this is a balanced equation, you know balancing of equation from the first chapter. In the similar manner, when sulfuric acid reacts with Mg, then we get MgSO4 plus hydrogen gas. Now see how to test that hydrogen gas is produced here. For understanding this, we will see an activity. In this activity, we will take a stand. And with this stand, with the help of clamp, we have taken a test tube. Test tube is fitted with cork. Cork, and this is a tube. It is taken so that wherever gas will evolve, it will pass through this. Now see, in this case, we have taken HCl, and zinc granules added here. Zinc granules were added here. So what will happen when HCl will react with zinc, then ZnCl2 salt and hydrogen gas will be produced. ZnCl2 salt and hydrogen gas will be produced. So the produced hydrogen gas will move up, but into cork it cannot move outside, it will move through the tube and it will come to the soap solution in which this tube is inserted. Now what will happen, that soap bubbles will move up, soap bubbles filled with hydrogen gas, filled with hydrogen gas will move up. Now for testing whether this given gas is hydrogen or not, we should take a burning splinter or candle, एक जलती हुई लकड़ी या कैंडल लेकर के हम लोग इसके पास लाएंगे, एक जलती हुई कैंडल हम लोग इसके पास लाएंगे, तो ये देखा जाता है कि पॉप साउंड के साथ बर्न करता है। इफ द गिवन गैस बर्न्स विथ पॉप साउंड, अगर पॉप साउंड के साथ जलता है तो ये हाइड्रोजन गैस है अथवा नहीं है, तो आप इसे ध्यान देंगे क्योंकि बार बार पूछा जाता है हाउ यू विल टेस्ट दैट गिवन गैस इज हाइड्रोजन आर नॉट, सो यू शुड डू दिस बाय दिस एक्टिविटी, इन दिस वे यू शुड परफॉर्म इट। नाउ एसिड्स कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, एसिड्स
conduct electricity. As you know that for conduction of electricity, two things are required. First one, either electron or charged particles. मतलब electricity conduct करने के लिए या तो free electron चाहिए या फिर क्या चाहिए, ions चाहिए. तो यहाँ देखिए कोई भी acid लीजिए, तो HCl है, तो HCl क्या करेगा, H plus और Cl minus देता है पानी में, ठीक है. इसी तरह H2SO4 क्या देता है, H plus और सल्फेट आयन देता है. तो यहाँ पर चार्ज पार्टिकल्स है, therefore they are conducting electricity. Due to presence of ions, they are conducting electricity. Due to presence of ions, they conduct electricity. Acids react with metal carbonates and hydrogen carbonates to form salt, water and carbon dioxide gas. For example, we should take here sodium carbonate reacts with HCl to give what, salt, NaCl salt banta hai. Iske sath sath yahan water banta hai aur carbon dioxide gas banta hai. Gas banta hai, ud jata hai, isliye hum log arrow se dikhate hain. To yahan dekhiye, yahan balancing aapse baar baar pucha jata hai ki write the balance equation for sodium carbonate and hydrochloric acid. Ye question aapko balancing of equation mein baar baar puche jate hain. To aap ise kya karenge, जैसे यहाँ सोडियम कार्बोनेट में दो है, NaCl में एक है, तो हम क्या करेंगे, इसे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे. अब देखिए यहाँ कार्बन एक है, इधर भी कार्बन एक है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन सबसे लास्ट में हम बैलेंसिंग करते हैं. अब देखिए क्लोरीन यहाँ एक है, यहाँ इसमें कितना हो गया, दो हो गया, तो इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे टू से. अब देखिए लास्ट में हमारा बचिए कौन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन. तो हाइड्रोजन देखिए यहाँ दो है, यहाँ भी हाइड्रोजन दो, ऑक्सीजन यहाँ तीन है, तो यहाँ एक और दो तीन, तो ये एक क्या हुआ, बैलेंस इक्वेशन हुआ. तो यहाँ हमें क्या मिला, यहाँ पर मिल गया सॉल्ट, वाटर एंड कार्बन डाइऑक्साइड गैस. इन द सिमिलर मैनर एसिड रिएक्ट विथ सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट. इसे सोडियम कार्बोनेट कहते हैं, सोडियम कार्बोनेट. Sodium carbonate, and this is known as sodium hydrogen carbonate. या इसे हम लोग कॉमन नेम में सोडियम बाइकार्बोनेट भी कहते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट. सो इट विल रिएक्ट विथ HCl टू गिव व्हाट, HCl के साथ रिएक्शन करेगा, तो क्या देगा हमें, NaCl plus H2O plus CO2. तो इसकी आप बैलेंसिंग कीजिए, बैलेंसिंग करके देखिए सोडियम इधर एक है, इधर भी एक है, यहाँ कार्बन एक है, इधर भी एक है, इधर क्लोरीन एक है, इधर भी एक है, हाइड्रोजन यहाँ, हाइड्रोजन देखिए एक एक दो है, तो इधर भी दो है, ऑक्सीजन तीन है, तो इधर भी कितना है, CO2 में दो और वाटर में एक, तीन है. तो ये ऑलरेडी बैलेंस्ड इक्वेशन है. So these reactions are very very important because these has been asked several times for the balancing of equations in your board exams. So this is reaction of sodium carbonate and bicarbonate. They react to form salt, water and carbon dioxide gas. Now how you will test whether the given gas is carbon dioxide or not?
For this purpose, we should see an activity. In this activity, we will take a test tube. In this test tube, we have taken sodium bicarbonate or sodium carbonate. Then we will take a funnel through which we can add acid. For example, H2SO4 or HCl. कोई एक एसिड का हम यहां से ऐड करेंगे, तो यहां हमने ले लिया और इसमें हमने कॉर्क फिट कर दिया. कॉर्क, कॉर्क इज फिटेड हियर. कॉर्क. नाउ वी विल ऐड एसिड हियर. सो एसिड विल कम डाउन एंड इट विल रिएक्ट विद सोडियम बाइकार्बोनेट एज वी हैव सीन इन द रिएक्शन एंड इट विल प्रोड्यूस CO2 गैस. CO2 गैस यहां से निकल करके इधर से जाएगा और यही हमको टेस्ट करना है कि ये CO2 गैस है या नहीं है. तो हम क्या करेंगे, लाइम वाटर ले लेंगे. लाइम वाटर एक टेस्ट ट्यूब में लाइम वाटर ले लेंगे. लाइम वाटर और स्लैक लाइम या इसका केमिकल नेम क्या है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हमने ले लिया. तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड फॉर्मूला क्या हो गया, CaOH2. हमने लाइम वाटर ले लिया और लाइम वाटर को हम लोग यहां क्या करते हैं, टेस्ट ट्यूब. जैसे हमने ये रिएक्शन हुआ उसी टाइम इस टेस्ट ट्यूब को हम क्या करते हैं, यहां लाकर लगा देते हैं. तो यहां से जो CO2 गैस आएगा वो लाइम वाटर के साथ रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करके क्या बनाएगा देखते हैं. इसमें क्या होगा कि लाइम वाटर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और जो यहां से CO2 निकल रहा वो आपस में रिएक्शन करेंगे CO2. तो यहां हमें क्या मिलेगा, CaCO3 प्लस H2O बनेगा. तो यहां देखिए जब CaCO3 और H2O बनेंगे तो ये क्या होगा, इसके वजह से हमारा सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, इट विल बिकम मिल्की. ये जो सॉल्यूशन है हमारा कैसा हो जाएगा, मिल्की हो जाएगा. और मिल्की किसके वजह से होगा, मिल्की किसके वजह से होता है, सोडियम कार्बोनेट के वजह से. लेकिन ये ध्यान रहे अगर अधिक कार्बन डाइऑक्साइड पास होगा तो क्या होगा, अगर अधिक अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड जब पास होगा तो कैल्शियम कार्बोनेट है ही वहां, H2O है ही. और जब कार्बन डाइऑक्साइड एक्सेस है, एक्सेस, तो ये रिएक्शन करके क्या बना देगा, कैल्शियम बाइकार्बोनेट विल फॉर्म एंड व्हाट विल हैपन, दिस इज कैल्शियम बाइकार्बोनेट या इसे हम लोग क्या कहते हैं, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट. तो ये क्या हो जाएगा, ये सॉल्युबल होता है, सॉल्युबल होता है. सो मिल्कीनेस विल डिसअपीयर, मिल्कीनेस विल डिसअपीयर, डिसअपीयर गायब हो जाएगा. आप इसे ध्यान देंगे, ये काफी इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक गिवन गैस से एक्स से ट्रीट किया जाता है. व्हेन लाइम वाटर इज ट्रीटेड विथ ए गिवन गैस एक्स देन इट फॉर्म्स ए मिल्की सॉल्यूशन ड्यू टू कंपाउंड वाई. व्हेन एक्सेस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इज पास्ड देन ए कंपाउंड जेड इज फॉर्म्ड एंड मिल्कीनेस डिसअपीयर. आइडेंटिफाई एक्स वाई जेड एंड राइट द बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन फॉर दीज स्टेप्स. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. व्हेन डिफिकल्ट क्वेश्चंस आर आस्क्ड, such type of questions are asked to you, so you should take it. Now acids react with bases to form salt and water. For example, we are taking here acid HCl and base NaH. तो हमें क्या मिलता है, NaCl aqueous plus H2. तो यहां ये क्या हो गया, एसिड, दिस इज बेस,
and we got salt and water. So you should keep in mind that when any acid reacts with base, then salt and water is obtained here. For example, you can take H2SO4 plus NH. So we will get sodium sulfate NH2SO4 aqueous plus H2. So when any acid reacts with base, then we get salt and water. Now, if you are going to see here, in this case, overall reaction is nothing but overall reaction. We can take here that here H plus react with OH minus, then we got water. This is because in aqueous form, when water is there in aqueous form, they are existing in the form of H plus Cl minus. This is existing in the form of H plus and Cl minus, and this is existing as Na plus and OH minus. Now what is happening, that Na plus and Cl minus are again remaining as such in water also, Na plus aqueous and Cl minus. You can take here that this is existing here as H plus and Cl minus aqueous plus Cl minus aqueous, and this is existing as Na plus and OH minus. Now see here, these two are remaining in the water as such. ये दोनों water में वैसे ही रह जाते हैं. ये water में दोनों ऐसे ही रह जाते हैं. जैसे Na plus and Cl minus. लेकिन ये है जो H plus है और OH minus है, ये दोनों मिलकर के क्या दे देते हैं? एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कर देते हैं, H2O. और इसी तरह हम लोग ओवरऑल रिएक्शन को लिख सकते हैं. ओवरऑल रिएक्शन कैन बी रिटन एज H plus and OH minus gives what? H2. So acid and base reaction, overall reaction is nothing but what? H plus and OH minus, that is giving what? H2O liquid. So this is the overall reaction. In this case, acids are cancelling the effect of bases, and bases are cancelling the effect of acids. Therefore, this is also known as neutralization reaction. This is known as neutralization reaction. Why? Because acids are cancelling the effect of bases, and bases are cancelling out effect of the acids. Therefore, this is known as neutralization reaction. Next point is metal oxides react with acids to form salt and water. Salt and water. For example, we are taking here MgO. Magnesium oxide reacts with HCl to form what? It forms MgCl2 plus H2. Now see, MgCl2 is a salt. It is a salt, and this is water. And this one is what? Acid. Then what is the nature of the metal oxide? This metal oxide, what is its nature? You should think it. तो देखिए, ऐसे क्वेश्चन आपसे कंसेप्चुअल क्वेश्चन है जो पूछे जाते हैं और काफी टेक्निकल है. अब देखिए, जैसे एसिड एक मेनोन है, इनके साथ अभी रिएक्शन करने के बाद क्या दिया? सॉल्ट एंड वाटर दिया. एसिड इज रिएक्टिंग विद दिस टू फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर, एंड वी हैव स्टडीड, वी नो दैट सॉल्ट एंड वाटर इज फॉर्मड ओनली व्हेन एसिड्स रिएक्ट विद बेस. देयरफॉर व्हाट इज द नेचर ऑफ मेटल ऑक्साइड्स? दे आर बेसिक इन nature. They are basic in nature. So you should explain like this, that since HCl is reacting with MgO to form salt and water, and we know that salt and water is formed only when acid is reacting with base. Therefore, MgO should be basic in nature. MgO should be basic in nature. Acids are corrosive in nature.
corrosive in nature. Acids are corrosive in nature. They burn or they cause severe burn. They cause severe burn to our skin, and cloths, and corrode metal surfaces. Therefore, it should be handled with care. ये हमारे स्किन को बहुत ही सीवियर चला देता है और यह क्या करता है आपको क्लॉथ और मेटल सरफेस को भी क्या करता है कोरोड कर देता है क्लॉथ को जला देता है इसलिए इसे हम लोग केयरफुली हैंडल करना चाहिए और जैसा आपको जो एसिड्स का आप अगर लेबोरेटरी में देखते होंगे तो उनके बॉटल पर हैंड का पिक्चर रहता है और हाथ पर थोड़ा सा बर्न का सिंबल दिया रहता है क्यों क्योंकि यह दिखाता है कि ये क्या है काफी कोरोसिव नेचर के होते हैं और इनकी हैंडलिंग केयरफुली करना चाहिए नेक्स्ट पॉइंट इज व्हाट इज कॉमन टू ऑल एसिड्स व्हाट इज कॉमन टू ऑल एसिड्स सो यू शुड टेक वन एग्जांपल HCl व्हेन डिसॉल्व इन वाटर देन वी गेट H+, एंड Cl-. इन अ सिमिलर मैनर सल्फ्यूरिक एसिड in water gives H+, aqueous + sulfate ion nitric acid in water gives H+, aqueous + nitrate ion so you should see here these are different component but this is what common to all therefore acids gives in common in water what H+, aqueous ions in the water and H+, aqueous means what H+ and water that is nothing but what H3O+ इसमें H2 में एक H+ जुड़ गया तो क्या होगा H3 हो गया और O और इस पर क्या प्लस चार्ज तो इस पर प्लस आ गया H3O+ और इसे हम कहते हैं हाइड्रोनियम आयन तो यहां ध्यान दीजिए कि H+ की इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं होती है यह हमेशा किसके साथ होता है एक्वस मींस वाटर के साथ होता है और जब H+ और H2O मिलता है तो क्या बनता है H3O+ दैट इज नोन एज हाइड्रोनियम आयन So, when you are asked what is common to all acids, so when they are dissolved in the water, they give what? They give H+, aqueous ions or hydronium ion in the water. And next common point is what? All acids conduct electricity. Why? Because all of them are containing ions. Therefore, they conduct electricity. All hydrogen containing compounds are not acid. For example, H2SO4. H2SO4, HNO3, HCl are acids because they are containing here hydrogen and they are releasing H+ in water, therefore they are acids. At the same time, you can think about sugar. Sugar that is here, its chemical formula is C12H22O11. इसमें क्या हाइड्रोजन तो 22 है लेकिन एसिड नहीं है इसी तरह ग्लूकोज इसका फॉर्मूला है C6H12O6 हियर आल्सो हाइड्रोजन इज 12 बट दिस इज आल्सो नॉट एसिड इन द सेम मैनर इथेनॉल CH3COOH हियर CH3CH2OH इथेनॉल हियर आल्सो सी दैट 3 टू 5 and 1, 6 hydrogen atoms are there but it is not acid so how you will prove it for proving it you should take a beaker in this you should put cork this is what cork and you should attach two iron nails
nails here. Two iron nails are taken here. Now you should attach it with a battery with the help of a switch. एक स्विच हमने ले लिया और इसको हमने क्या किया, बैटरी के साथ कनेक्ट कर दिया. बैटरी के साथ हमने इसको कनेक्ट कर दिया. अब देखिए यहां पर हमने एक बल्ब लगा दिया, एक बल्ब हमने लगा दिया बल्ब. अब देखते हैं यहां पर हमने क्या किया, HCl लिया. एक एक्टिविटी में हमने HCl एक्वस लिया, HCl एक्वस. और हम जैसे स्विच को प्रेस करते हैं, स्विच जैसे हम स्विच को प्रेस करते हैं तो देखते हैं कि बल्ब जल गया. बल्ब जल गया इसका मतलब यहां कंडक्शन हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी इज कंडक्टिंग है. इट मींस दिस इज एसिड बिकॉज दिस इज गिविंग H प्लस आयन एंड इट इज कंडक्टिंग इलेक्ट्रिसिटी, देयरफॉर इट इज एसिड. इन नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट मतलब यहां क्या हुआ, बल्ब जल गया इसका मतलब एसिड है. इसी तरह नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट में हम कोई इनका एक एग्जांपल ले लेते हैं. ग्लूकोज ही ले लीजिए, ग्लूकोज का सॉल्यूशन ले लीजिए और ग्लूकोज का सॉल्यूशन लेकर के स्विच को प्रेस कीजिए. अगर स्विच को हमने प्रेस किया, इनको प्रेस किया, ज्वाइन कर दिया तो देखते हैं कि बल्ब ग्लो नहीं किया, बल्ब ग्लो नहीं किया, डज नॉट ग्लो. इट मीन्स इलेक्ट्रिसिटी इज नॉट पासिंग and therefore the given compound is not furnishing H plus ion. Therefore this is not conducting electricity. It means all hydrogen containing compounds are not acids. And you know that acids contain hydrogen, but all hydrogen containing substances are not acids. So you can prove it through an activity. Next point is acids show acidic behavior in the presence of water only. Acids show acidic behavior in water only, in the presence of water only. In the presence of water only. For example, a question is frequently asked to you that HCl gas is not an acid, but HCl aqueous. Is an acid. Why this is so? So see here, hydrogen and chlorine are bonded together with a force of attraction. Suppose this force is F. Force of attraction between hydrogen and chlorine are F. Now when we are dipping it into the water, इसको अब हम पानी में डालते हैं, तो जब हम पानी में डालते हैं तो यही जो हमारा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ये कितना हो जाता है, F by 81 times. तो यहां जो फोर्स था F था, लेकिन पानी में डालते ही ये क्या हो गया, 81 times weak हो गया. और इसके वजह से ये क्या करता है, अब अपने हाइड्रोजन को पकड़ के नहीं रख सकता है और ये हाइड्रोजन को रिलीज कर देता है, इस वजह से ये एसिड देता है. इसी वजह से आर्हेनियस ने भी डिफाइन किया था, एसिड्स आर द सब्सटेंसेस व्हिच गिव हाइड्रोजन आयन इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर और इन द वाटर. तो इसी तरह आप ध्यान दीजिए कि कोई भी एसिड है तो यहां आप कैसे देंगे कि HCl गैस इज नॉट एसिड बिकॉज इट डज नॉट गिव H प्लस आयन इन द प्रेजेंस ऑफ वाटर, बट HCl एक्वस इज एन एसिड बिकॉज इट गिव्स H प्लस आयन्स और H plus aqueous ions in the presence of water. Therefore, this is an acid. इसने क्या किया? H plus पानी में दिया, इसलिए ये acid है. लेकिन ये H plus नहीं दिया, इसलिए ये acid नहीं है. तो इस तरह से ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बार बार आपसे पूछा गया है.